शाम तक टुनटुनी को कोई भी काम नहीं मिलता। वह हार कर वापस अपने घर लौट आती है। बहू, क्या हुआ? तुझे कोई काम मिला कि नहीं? बंटी की दवा खत्म हो गई है। मैं सोच रही थी तू पैसे लेकर आएगी तो मैं उसकी दवाई ले आऊंगी। अपनी सास की बातें सुनकर टुनटुनी रोने लगती है। माँ जी, अब क्या होगा? कोई मुझे काम नहीं देता, सब मुझे चोर समझते हैं। मैं हार गई माँ जी, मैं हार गई।